तो हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कोई गेम या कोई गेम के बारे में नहीं बताने वाला हूँ। आज की इस वीडियो में हम लोग मेरे न्यू कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो अगर आप लोग को इस कीबोर्ड के बारे में कुछ ज़्यादा जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो बिना किसी देरी के इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग कर देते शुरू। गेमिंग से रिलेटिव वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए वाईटी प्लेयर फॉर गेमर को, साथ ही प्रेस करिए बेल आइकन को। फटी नहीं रहा है ये। 2000 years later. कवर हट जाने के बाद बॉक्स के ऊपर कीबोर्ड का आप लोगों को लोगो दिख रहा होगा। तो बॉक्स को खोल के कीबोर्ड बाहर निकाल देते हैं। भाई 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 काफी ज्यादा बढ़िया कीबोर्ड लग रहा है और कीबोर्ड की डिजाइन तो देखो यार साइड से कितनी ज्यादा बढ़िया है भाई, काफी ज्यादा। इसके साथ आप लोग एक पिन भी मिल जाती है जो आप लोग पीसी को अटैच करके अपने कीबोर्ड को चला पाएंगे। जो कीबोर्ड की जो पिन दिख रही है आप लोगों को वो किसी भी विंडोज में आराम से फिट हो जाती है। मेरे पास एकदम ओल्ड पीसी है तो मैं उस पर अटैच कर सकता हूँ आराम से वो भी। साथ ही साथ आप लोगों को कीबोर्ड के लेफ्ट साइड में काफी ज्यादा बटन दिख रहे होंगे। अगर आप लोग लाइव स्क्रीन कर रहे हैं तो आप लोगों को बीच में कॉल आ जाता है तो ये बटन आप लोगों के साउंड को बंद करने में आप लोगों की मदद करता है। और साथ में आप लोगों को राइट साइड में ही काफी ज्यादा ऑप्शंस दिख रहे होंगे। अगर आप लोग कभी मूवी देख रहे होंगे तो आप लोगों को ये पॉज और स्किप करने में ये बटन मदद करते हैं। तो काफी बढ़िया ऑप्शंस देखने को मिल जाएगी इस कीबोर्ड में और कीबोर्ड की डिजाइन भी काफी ज्यादा बेहतरीन है। कीबोर्ड के साथ आप लोगों को बॉक्स मिल चुका होगा। जब आप लोग बॉक्स को पलटोगे तो आप लोगों को कीबोर्ड के बारे में बहुत कुछ जानने को मिल जाएगा। और कीबोर्ड पूरी तरीके से वाटरप्रूफ है। आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से भी चेकआउट कर सकते। तो कीबोर्ड में आप लोगों को बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस और वाटरप्रूफ भी मिलना है। अगर आप लोगों को ये कीबोर्ड व्यू करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, मैं 2 बार बोल चुका हूँ। आप लोग वहां से भी जाके व्यू कर सकते हो और इस कीबोर्ड के बारे में और भी जान सकते हो। तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।